हेलो फ्रेंड, ए टू जेड टेक्निकल सपोर्ट में फिर से एक बार आप लोग का स्वागत है। तो हमारे पास हुंडई की i20 कार है और मैं जो बात करने वाला हूँ, इस गाड़ी में कस्टमर का कंप्लेन है कि इस गाड़ी में मिसिंग है, मतलब इंजन वाइब्रेशन है। तो मैं भी इस गाड़ी को चेक किया हूँ तो सच में गाड़ी वाइब्रेशन हो रही है और इसका आरपीएम भी आप देख सकते हैं कि फ्लक्चुएशन हो रही है। अभी 8 थी तो 7 पे आ गई है, पहले 9 पे थी कुछ देर पहले। तो ये घट बढ़ रही है, घटने बढ़ने के कारण इंजन में वाइब्रेशन जैसा महसूस हो रहा है। कस्टमर जो अंदर बैठे हुए हैं उनको भी प्रॉब्लम हो रही है। तो कस्टमर का ये कंसर्न है कि इसमें लाइट बार बार आ जाती है और O2 सेंसर से रिलेटेड इसमें बार बार लाइट आ जा रही है। कस्टमर का ये भी कंसर्न है। वो 2-3 जगह और पहले भी कहीं चेक करवा चुके हैं तो कस्टमर का ये कंसर्न है कि O2 सेंसर का भी लाइट आ जा रही है। तो आप इसमें देख सकते हैं कि अभी आरपीएम तो नॉर्मल आ गई है, बट इसमें चेक इंजन लाइट जल रही है। तो मैं आपको पहले डीटीसी दिखाता हूँ कि इसमें प्रॉब्लम क्या है और उसको काम किस तरह करना है, डायग्नोसिस किस तरह करना है, वो मैं बताने वाला हूँ, वो डेटा एनालिसिस से लेकर। तो ये डेटा को मैं देखता हूँ। पहले आपको बताता हूँ कि इंजन अगर मिसफायर से रिलेटेड है तो आपको क्या क्या डेटा को देखने की ज़रूरत है और क्या क्या प्रॉब्लम हो सकती है, आपको क्या डेटा को कंफर्म करना है। आपको अगर प्रॉब्लम हो रही है तो आपको स्पार्क प्लग या इंजेक्टर, इग्निशन कॉइल, ये सबको तो चेक करना है। नॉर्मली आप जीडीएस से क्या क्या चेक कर सकते हैं वो मैं बताने वाला हूँ इस वीडियो में। तो आपको मैं दिखाऊंगा किस तरह करना है। इसका प्रोसेस बहुत ईजी है। तो मैं डेटा एनालिसिस के थ्रू आपको जीडीएस के माध्यम से दिखाने की कोशिश करूंगा कि इसमें फॉल्ट कोड पहले मैं दिखा देता हूं, उसके बाद डेटा एनालिसिस के थ्रू डेटा को मैं दिखाऊंगा कि आपको प्रॉब्लम ये कंफर्म हो जाएगी कि हाँ प्रॉब्लम इसी जगह पे है, मुझे यही चीज़ चेक करना है। तो वो मैं आपको देख करके दिखाऊंगा भी और प्रॉब्लम को भी फाइंड आउट करूँगा। दोनों काम मैं इसी वीडियो में करूँगा। प्लीज़ वीडियो को अंत तक देखें। आइए स्टार्ट करते हैं डेटा एनालिसिस। पहले फॉल्ट कोड को देखते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले फॉल्ट कोड को सर्च करना है। तो सबसे पहले इंजन की प्रॉब्लम है तो मैं इंजन का फॉल्ट कोड को सर्च करूँगा। दूसरा फॉल्ट कोड सर्च करने की ज़रूरत नहीं है, समय को बर्बाद नहीं करना है। डायरेक्टली मैं इंजन से रिलेटेड प्रॉब्लम है तो इंजन का फॉल्ट कोड सर्च करूँ। यहाँ 2 फॉल्ट कोड आपको दिख रहा है, आपको दिख सकता है यहाँ पे 2 फॉल्ट कोड है। तो फॉल्ट कोड आप देख सकते हैं, जूम किया हूँ मैंने। एक है इंजेक्टर सर्किट ओपन सिलेंडर 3 का पेंडिंग में है और दूसरा है O2 सेंसर सर्किट बैंक 1 सेंसर 2, मतलब बैंक 1 सेंसर 2, मतलब बैंक 1 का दूसरा नंबर जो सेंसर है वो है। तो ये 2 डीटीसी हमारे पास है। तो दोनों डीटीसी का डीटीसी गाइड भी आप देख सकते हैं। डीटीसी गाइड के हिसाब से काम करना चाहिए और भी बेहतर है, तो वो भी आप देख सकते हैं कि मैंने इसके हिसाब से फ्यूज कनेक्टर सर्किट सारा चीज़ जो भी है चेक कर लिया था। इस समय कोई प्रॉब्लम था ही नहीं। एक्चुअल में इसका जो प्रॉब्लम था मैंने ऑलरेडी फाइंड आउट कर लिया था। तो वो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि मतलब किस तरह डायग्नोसिस करना है, डायग्नोसिस को किस तरह आसान बनाना है, वो मैं इस वीडियो में दिखाना चाहता हूँ एक्चुअल में। तो इससे लेकर मैंने सिंपल सा किया है कि डेटा एनालिसिस किया सबसे पहले। अगर किसी तरह का प्रॉब्लम होगा तो उसमें डेटा एनालिसिस में डेटा को चेक कर, इसमें भी आपको इंजन का ही डेटा को सर्च करना है। प्रॉब्लम इंजन से रिलेटेड तो मैंने इंजन की डेटा को भी सर्च किया है, तो थोड़ा सा टाइम लग रहा है। तो डेटा को ही मेन चेक करना है। डेटा को चेक करने से आपको ये पता चल जाएगा कि मेरी इंजेक्टर में प्रॉब्लम है या इग्निशन में प्रॉब्लम है या और कहीं भी प्रॉब्लम है, वो सारा चीज़ इससे पता चल सकता है। तो यहाँ देखिए मैं इंजेक्शन लिख के सर्च किया हूँ। यहाँ पे मेरी इंजेक्शन की जो डेटा है 1 2 3 4 इंजेक्शन टाइमिंग मेरी सही दिख रही है, बट इंजेक्शन टाइमिंग ऑफ डुअल इंजेक्टर में आप देखिए चारों काम कर रहा है। 1 2 3 4 ए का भी कर रहा है और बी का भी कर रहा है, जबकि बी का नहीं करना चाहिए था, ओनली ए का करना चाहिए था। जब हमारी प्रॉब्लम नहीं रहेगी जिस गाड़ी में तो उसमें सिर्फ ए ही काम करता है एक बार में, अगर प्रॉब्लम आने के बाद बी ऑन होती है। तो इस गाड़ी में आप देख सकते हैं कि 3 नंबर का जो इंजेक्टर है उसमें 0 है मिली सेकेंड, उसमें कुछ भी डेटा नहीं है। वो कुछ भी डेटा नहीं रहने के कारण इसका देखिए आपका बी का जो 3 नंबर सिलेंडर है उसका इंजेक्टर आप देखिए इस सब से डबल फायरिंग कर रही है, तो उसको डबल काम करना पड़ रहा है। इसलिए फिर भी गाड़ी में मिसिंग थी। आप देख सकते हैं आरपीएम बहुत ज़्यादा था, तो कस्टमर का प्रॉब्लम था। तो आइए मैं गाड़ी के पास आया हूँ और आपको मैं दिखा देता हूँ कि इसमें जो है प्रॉब्लम है वो है इंजेक्शन के पास। जैसे 3 नंबर इंजेक्टर का दिखा रहा था तो मैंने इंजेक्टर का चेक किया। तो यहाँ पे देखिए वायरिंग 3 नंबर इंजेक्टर का वायर एक कटा हुआ मिला है मुझे। आपको मैं क्लियर दिखा देता हूँ, यहाँ पे दिख नहीं रही थी। ये देखिए 3 नंबर का इंजेक्टर का वायर कटा हुआ है। तो मेन प्रॉब्लम ये जो देखिए वायर यहाँ पे जो कटा हुआ है, आपको मैं नज़दीक से दिखा देता हूँ कि क्लियर हो जाएगी। तो ये वायर का मेन प्रॉब्लम था। वायर अगर कटा हुआ रहेगा तो ये इंजेक्शन नहीं करेगी। तो ये जो डेटा एनालिसिस से ये पता चल गया कि गाड़ी में प्रॉपर तरीके से काम किस तरह करना है। डेटा एनालिसिस बहुत ही अच्छा चीज़ है, जिससे कि मतलब समय को बचत होती है। इसमें समय का बचत होता है बहुत ज़्यादा। आप देख सकते हैं कि मैंने बहुत ही आसानी से इसमें डेटा के थ्रू ये पता चल गया कि इसमें
3 नंबर का इंजेक्टर काम नहीं कर रहा है। तो ये आप कंफर्म कर सकते हैं डेटा एनालिसिस को, इसीलिए ज़्यादा से ज़्यादा चेक करें। देखिए मैं इसका कनेक्टर को रिपेयर करवा रहा हूँ और रिपेयर करके ये देखिए ये वायर एकदम पूरा जड़ से कटा हुआ था, तो इसीलिए इसका पिन निकाल के इसको रिपेयर किया है। रिपेयर करना बहुत ही आसान है, आसानी से थोड़ा हो जाता है, तो आप इसको रिपेयर करके अच्छा से लगा दें। देखिए मैं कनेक्टर को लगा दिया, उसके बाद फिर से मैं डेटा एनालिसिस कर रहा हूँ और आपको मैं वो इंजन की फिर से डेटा मैं आपको चेक करके दिखाऊंगा कि इसमें प्रॉब्लम हमारी सॉल्व हुई या नहीं हुई, या एक्चुअल में जो सही गाड़ी की डेटा क्या होती है वो भी इसी गाड़ी में आपको दिखेगी। दूसरे गाड़ी में जाने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि मैंने रिपेयर कर दिया ऑलरेडी। तो अभी आप जो इसका डेटा है वो मैं फिर से आपको सर्च करके दिखाऊँ कि मेरा डेटा सही हुआ है या नहीं। तो आप चेक कर सकते हैं, यहाँ पे डेटा में आपको जाना है, सर्च डेटा एनालिसिस को करना है। उसके बाद आप यहाँ डेटा में आपको इंजेक्शन की डेटा को सर्च करना है। आप यहाँ देख सकते हैं इंजेक्शन की डेटा मैंने सर्च किया और इसमें सिर्फ एक ही इंजेक्शन फायरिंग कर रही है, बी वाला टोटल बंद है। आप यहाँ देख सकते हैं कि बी वाला टोटल बंद है। ये एक्चुअल डेटा है, बी वाला काम नहीं करती है हमेशा। अगर किसी ए में प्रॉब्लम आने के कारण बी को ऑन करना पड़ता है ईसीएम को। तो ये गाड़ी के ओरिजिनल डेटा है। और आपको मैं क्लस्टर, आप देख सकते हैं कि मेरा क्लस्टर का जो डेटा है वो भी 0.7 जो कि नॉर्मल रेंज में है। तो इस तरह आप डायग्नोसिस कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। थैंक यू।